सैमसंग रेफ्रिजरेटर। प्रॉब्लम, जैसे डोर खोलते हैं वैसे ही मोटर का आवाज़ आ रहा है। और रेफ्रिजरेटर कंपार्टमेंट में फ्लो जरा भी नहीं है, जरा भी फ्लो नहीं आ रहा है, कूलिंग जरा भी नहीं है। रेफ्रिजरेटर कंपार्टमेंट में प्रॉब्लम क्या है हम चेक करते हैं। इसमें डिफ्रॉस्टिंग नहीं हो रहा है, सब बर्फ जाम है अंदर। तो अभी हम इसको खोल नहीं सकते, पार्टीशन को बर्फ़ पिघलने के बाद खोल पाएंगे। ये जो आवाज़ आ रहा है बर्फ़ डिफ्रॉस्ट नहीं होने की वजह से इसका आवाज़ आ रहा है, ब्लेड बर्फ़ को लग रहा है। हम अभी फ्रिज बंद करेंगे, उसके बाद बर्फ़ पिघलने के बाद हम चेक करेंगे इसमें प्रॉब्लम क्या है। इसको 2-3 घंटा हम बंद करेंगे। इसमें बर्फ़ जाम होने की वजह से आवाज़ आ रहा था। हमने कस्टमर को बोला बंद रखो, तो भी हम चेक कर रहे हैं। इसमें प्रॉब्लम, इसका पार्टीशन पूरी तरह से ख़राब हो चुका है और इसमें डिफ्रॉस्ट नहीं हो रहा है। अब हम चेक करते हैं क्या खराबी है इसमें। ये सैमसंग का फ्रिज, हमने इसको कस्टमर को बोला था बंद करके रखने के लिए, फिर इसमें डिफ्रॉस्ट नहीं हो रहा था। तो हमने इसका फ्यूज़ और हमने बायोमेटल चेंज किया है। ये है थर्मल फ्यूज, नो कंटिन्यूटी, और हमने बायोमेटल भी चेंज किया है इसका। अभी हम इसको चालू करेंगे और डिफ्रॉस्टिंग साइकिल हो जाएगा प्रॉपरली। हीटर का कंटिन्यूटी हमने चेक किया, हीटर का कंटिन्यूटी ओके है। अभी हम चालू करेंगे। ये है सैमसंग रेफ्रिजरेटर। सुबह हमने इसका पार्ट चेंज किया था, इसमें आवाज़ आ रहा था मोटर में, बर्फ़ बनने का जैसा कूलिंग भी नहीं हो रहा था। इसमें पानी रखा है बर्फ़ जमने के लिए। अभी बहुत बढ़िया कूलिंग हो रहा है। और नीचे भी कूलिंग नहीं हो रहा था, अभी कूलिंग हो रहा है नीचे भी। सब सब्जी ठंडा हो गया है। जब डिफ्रॉस्टिंग का प्रॉब्लम होता है तो आवाज़ करता है, कूलिंग में प्रॉब्लम होता है। हमने इसका फ्यूज़ और बायोमेटल हमने चेंज किया था। अभी कूलिंग हो रहा है प्रॉपरली। स्मोकिंग, बढ़िया कूलिंग। थैंक यू।